اللهم صل على محمد المصطفى وعلى محمد المصطفى يا خير. बदल ख्याल की इस मजलिस में आप लोग नींद छोड़ के आराम छोड़ के आए हो, मौला आपको इसका बहुत बदला दे रहे हैं, आपके दिल को रोशन किए। इल्म का सुनना रसूल पाक ने और हमारे इमामों ने इबादत कहा है, बल्कि इसका दर्जा इबादत से कहीं ज्यादा भी है। इसलिए ज्यादा है, नबी करीम की हदीस सुना दो फिर कहता हूं, इसलिए ज्यादा है कि इल्म सुनने से, इल्म जानने से इंसान को अपनी और खुदा की हकीकत का पता लगता है। रसूल अकरम ने फरमाया कि 1000 आबिद होंगे, इबादत करने वाले 1000, और 1 आलिम होंगे तो इस 1 आलिम का दर्जा 1000 इबादत करने वालों से ज्यादा है। नबी ये भी फरमाते हैं कि वो लोग के जो खुदा के रास्ते में लड़ाइयों में शहीद होते हैं, शहादत का दर्जा बहुत बड़ा है। लेकिन नबी कहते हैं कि शहीदों का जो लहू है उससे ज्यादा आलिम आदमी की इंक पॉट में जो इंक है उसका दर्जा ज्यादा है। साई का दर्जा शहीदों के लहू से ज्यादा है। इल्म कैसी चीज है? खुदा ताला ने 124,000 नबी भेजे, इनमें 114 रसूल थे। रसूल उसको कहते हैं कि जिसके ऊपर कोई किताब नाजिल होवे, 114 सहीफे उतरे।
یہ صحیح سے اس لیے اترے کہ خدا تعالیٰ اپنی مخلوقات کو اپنے نبیوں کی معرفت سے علم سکھا دے. دن دارو ہم لوگ جو بیت الخیال کے اندر ہیں, یعنی ہم تو عبادت کرنے والے ہیں, ہم کو علم بہت ضروری ہے. یوں تو سب کو ضروری ہے لیکن ہمارے لیے بہت ضروری ہے. ہم تو خدا کا نام لیتے ہیں, اللہ علی ہے, رب ہے, کریم ہے, رحمان ہے. ہم صبح عبادت کرتے ہیں اپنی آنکھیں بند کر کے, اپنے خیالوں میں خدا کے ایک اسم اعظم کو ہم یاد کرتے ہیں, ذکر کرتے ہیں. کیا ہم کو یہ ذکر جو ہم صبح کرتے ہیں اس کا ہمیں علم ہے؟ حضرت امام نے بہت دفعہ اپنے فرمانوں میں کہا ہے کہ جو بول ہے اس کا تمہیں مطلب بھی آنا چاہیے. کمرے سے ذرا لو کر دو پلیز, ہمیں ہوتی ہے. بیت الخیال کا یہ جو بول ہے اس کا علم ہمیں ہونا چاہیے. اس کا مطلب جاننے کے بعد ہمیں پتہ لگے کہ بھئی یہ خدا کیا ہے. خدا کی ذات ہے اللہ کہ جس کی عبادت کی جائے, جو عبادت کے لائق ہے وہی ہے جس کی عبادت ہو سکتی ہے اور کسی کا نہیں. تو پھر خدا تعالیٰ کی جو ذاتی نام ہے وہ اللہ ہے, اس کا پرسنل نیم ہے اللہ, اور باقی سب کچھ جتنے بھی اس کے ہزاروں نام ہیں وہ اس کی صفتیں ہیں. صفت کا مطلب ایٹریبیوٹ. رحم کرنے والے کو رحیم کہتے ہیں, جنم دلوا کے پالنے والے کو رب کہتے ہیں. جو ہمیں کریٹ کرتا ہے ہم اس کو خالق کہتے ہیں. جس نے ہماری روح کو پیدا کیا اس کو الباری کہتے ہیں. جو ہماری دعائیں سنتا ہے اس کو سمیع کہتے ہیں. جو ہماری دعاؤں کا قبول کر کے جواب دیتا ہے یعنی پوری کرتا ہے ہم اس کو مجیب الدعاءات کہتے ہیں. یہ خدا تعالیٰ کے ناموں کے صفتوں کے علم ہیں, ہمیں معلوم ہونا چاہیے. میں کون ہوں؟ امام سلطان محمد شاہ داتا صلوات اللہ علیہ نے فرمایا کہ تم کسی جگہ آرام سے بیٹھ کے تم سوچو عبادت کے بغیر, یعنی صبح 4-5 بجے نہیں, کسی اور ٹائم پہ جب بھی فرصت ہو رہے, آرام سے بیٹھو اور سوچو کہ میں کون ہوں, کہاں سے آیا, کہاں جاؤں گا, مجھے جس نے پیدا کیا وہ کون ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لوگ پوچھتے تھے یا نبی, آپ نبی بننے سے پہلے, حالانکہ یہ لوگوں کی باتیں کرتا ہوں, ہم اسماعیلی تو نبی کو جنم سے نبی مانتے ہیں, مگر خیروں کی نظر میں یہ ہے کہ 40 برس کی عمر میں نبی بنے. یا نبی, آپ نبی بننے سے پہلے کیا کرتے تھے؟ حضور فرمایا میں خدا کے لیے سوچا کرتا تھا کہ خدا کیا ہے, کون ہے, خدا کی طاقت کیا ہے. مولانا حضرت امام نے ایک دفعہ فرمایا کہ تم سارے اس برہمانڈ کا, یونیورس کا خیال کرو تو خدا اس سے بہت بڑا ہے. کبھی 2000 یونیورسز کا خیال کرو, حضرت امام فرمایا تو وہ اس سے بھی اوپر جائے. یعنی خدا تعالیٰ کی جو بڑائی ہے اس کا علم حاصل کرنا عبادت کے لیے بہت ضروری ہے. جب کوئی آدمی چھوٹے موٹوں کو تنگ کرتا ہے, چھوٹے کوئی گاؤں میں کوئی گام میں لوگوں کو مارتا دھاڑتا ہے, لوگ اس سے ڈرتے ہیں. لیکن جب کوئی اس سے بڑا طاقت والا آ جاتا ہے تو پھر وہ بھی ڈرتا ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ
इंसान अपने से बड़े से डरता है, लेकिन खौफ और डर इबादत में नहीं। इबादत में कोई डर नहीं, इबादत में कोई खौफ नहीं, क्योंकि खुदा ताला डरने की चीज नहीं। खुदा के इंसाफ से जरूर डरना चाहिए। इंसाफ ये है कि मैं गुनाह करूंगा और मुझे मार पड़ेगी, ये डर होना चाहिए। लेकिन खुदा जो मोहब्बत करने वाला है, जिसने हमारे दिलों में प्यार पैदा किया, उससे डरने की कोई बात नहीं, क्योंकि वो बड़ा प्रेम करने वाला है, वो तो हमसे प्यार करता है। सारी दुनिया की माएं इकट्ठी होके उसके प्यार को हम भेगा कर देवे, इकट्ठा कर देवे, तो भी खुदा ताला का जो प्यार अपने बंदों के लिए है वो कहीं ज्यादा है। खुदा ताला की इस जात पाक, खुदा की सिफतें, खुदा की मोहब्बत, खुदा की बख्शिश है, वो तो बेहिसाब है। अब जो मोमिन है, आबिद है, वो इसलिए खुदा से खौफ नहीं खाता कि खुदा मारने वाला है, क्योंकि वो ऐसा काम करता ही नहीं कि उसको मार पड़े। और इंसानी कमजोरी की वजह से अगर इंसान से कोई भूल चुक हो जाती है तो वो शर्मिंदा होता है, खुदा उसकी शर्मसारी के ऊपर माफ कर देता है। और खुदा ताला बहुत शर्मसार है। खुदा के नामों में एक नाम है अस्सत्तार। सत्तार कहते हैं हमारी भूलों के ऊपर पर्दा डालने वाला, हमारे गुनाहों को छुपाने वाला, उसको सत्तार कहते हैं। खुदा तो निहायत शफी को मेहरबान है, वो हमारी गलतियों को छुपा रखता है। इसीलिए खुदा ताला ने सबको ऐसी नॉलेज नहीं दी कि सामने वाला आदमी क्या है, उसकी गलतियां क्या है और उसकी अच्छाइयां क्या है, क्योंकि खुदा ताला ने पर्दा डाला हुआ है। हमारी भूल चुक के ऊपर, हमारे गुनाहों के ऊपर पर्दा है, और इसी तरह से हमारी जो इबादत नेकियां वगैरह है ना, वो भी छुपा के होनी चाहिए। अपनी नेकियों को, अपनी इबादत को, अपने जिक्र को, अपनी रूहानियत को जितना छुपाओगे उतना ठीक रहेगा। यहाँ इनको छुपाने की जरूरत क्यों पड़ी? इसलिए कि लोग खामखा बातें करेंगे, बड़ा बनता फिरता, लंबी तस्बीहें निकालता है, ऐसा देश, क्योंकि हर इंसान जो है शैतान का दोस्त है, और हर शैतान हर इंसान के पीछे दुश्मन की तरह लगा है, लेकिन दोस्त के रूप में। शैतान हमारा दुश्मन है लेकिन दोस्त बन के आता है। इसलिए जो आदमी अपनी इबादत नेकी को छुपाता है वो बचा रहता है। इसलिए बचा रहता है कि लोगों को मालूम नहीं। लोगों को अगर पता लगे तो फिर उसकी कुछ ना कुछ बातें करे ना, बाज आदमियों की आदत है। लुकमान हजरत नबी थे। कुरान शरीफ के अंदर सूरत लुकमान है, इसके अंदर खुदा ताला ने हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम की कुछ बातें की हैं। हजरत लुकमान ग्रीस में पैदा हुए, लेकिन अफ्रीका में आए तो गुलाम के तौर पर पकड़े गए। जिन्होंने पकड़ा था वो जाके लुकमान नबी को बेच दिया, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी गुलाम बना लिया और उसको बेच डाला। नबियों में तो ताकत थी सब कुछ, लेकिन एक ऑर्डिनरी इंसान के तौर पे वो रहते। जब जरूरत पड़ती थी तो वो लोगों को कहते थे कि मैं खुदा का नबी हूं, और कोई नबी ने राहत नहीं पाई। हर नबी के दुश्मन हुए और हर नबी को बहुत दुख मिले। खुद हमारे इमामों का सिलसिला देख लो, मौला अली से लेके खुद हजर इमाम तक, कितनी तकलीफ है हमारे इमामों को। और हर जमाने के अंदर हमारे इमामों के दुश्मन रहे, वो दुश्मन जहर में भी रहे, बातुन में भी रहे, अपनी कौम के अंदर भी रहे और बाहर कौम के अंदर भी रहे।
जमात के अंदर ही इमामों के और नबियों के दुश्मन होते हैं, और उनके पीछे वो नमाजें भी पढ़ते हैं, उनके फरमान भी सुनते हैं, दीदार भी करते हैं, लेकिन दिल के अंदर खुनूस होता है, दिल में तालक और दुश्मनी होती है। तो लुकमान अलैहिस्सलाम गुलाम के तौर पर पकड़े गए। मुझे जो बात करनी थी वो ये है, हजरत लुकमान अपने फर्जंद को, अपने बेटे को नसीहतें करते थे कि बेटा तुम सच्चा करो खोटा करो, अच्छा करो बुरा करो, छुपा के करो। कि या अब्बा, बुराइयां भी छुपा के। फरमाया इंसान की खसलत और कमजोरियां बहुत हैं कि जिसके अंदर खूबियां नहीं खराबियां हैं। तो अगर ऐसी कोई खराबी है जिसको हम कहते हैं सोशल इविल, खाली समझाने के लिए कहता हूं, क्योंकि वो जमाने में सिगरेट नहीं था, आज सिगरेट है, तो ये सोशल हैबिट जो है, ये सिगरेट की, ये एक इविल है। तो हजरत लुकमान ये कहते थे कि तुम्हारे अंदर जो कमजोरियां हैं, इंसानी कमजोरियां, उनको भी छुपा के रखो, इसलिए कि लोग खामखा तेरी बातें ना करें। सोच रहा था, कहने लगा अच्छा तो मैं सोचूंगा। थोड़े दिन में हुजूर ने फरमाया बेटा एक गधा तैयार करो, हम थोड़ी मुसाफिरी के ऊपर चलेंगे। वो जमाने के अंदर तो गधे घोड़े ऊंट यही होते थे जिसमें लोग मुसाफरियां करते थे। कि एक गधा तैयार किया बेटे ने, अब्बा को कहा अब्बा हुजूर गधा तैयार है। फरमाया एक गठड़ी बांधो, उसमें थोड़े पत्थर रखो, कुछ घास फूस रखो। एक गठड़ी बांधी, बंगल बांधा, थोड़े पत्थर रखे, कुछ घास बास रखा, गार्बेज की तरह की चीजें बांध के गधे पे रखा। फरमाया चलो। बाप बेटे दोनों बातें करते करते गधे की डोरी पकड़ी हुई हाथ में चलते जाते हैं। छोटे से गांव में पहुंचे वो जमाने में, और आज भी बहुत जगह हिंदुस्तान में देखो तो दो दो तीन तीन मील के ऊपर छोटा छोटा गांव आता है। तो जमाने में इतने बड़े शहर नहीं थे। गांव पहुंचे, कुछ लोग गांव के बाहर बैठे थे, निंदा करते थे, बदगोई करते थे, गप्पे मारते थे, जुआ खेलते थे। ऐसे बेकार लोग जो होते हैं वो ऐसा बैठे होते हैं। जब इन बाप बेटों को आते हुए देखा, एक दूसरे को कहा देखो भाई मालूम नहीं है कौन है, कहां से आए हैं। वो तो हजरत पास निकल गए तो किसी ने एक और तुक मारा, कैसे लोग हैं, हम इधर बैठे हैं ना सलाम ना दुआ कुछ नहीं, चले जाते हैं। देखो तो सही बेवकूफों को, गधे पे सामान रखा है, खुद पांव से चले जाते हैं। अरे गधे के ऊपर बैठो, आराम से मुसाफरी करो, अब बताओ इन लोगों को उसके साथ क्या लेना देना। लेकिन बस कुछ लोगों की आदत होती है। अगर लोग मान बेटे को कहते हैं बेटा सुना इन लोगों ने क्या कहा। हाँ अब्बा, इन लोगों का कोई मकसद नहीं हम पांव से चले के गधे पे बैठे। फरमाया यही बात है, उनका कोई कनेक्शन नहीं, कोई संबंध नहीं, इसमें कोई उनका कोई हाथ नहीं, कुछ नहीं, ताल्लुक नहीं। लेकिन बात कर दी, ये गांव छोड़ के जब दूसरे गांव के नजदीक पहुंचे तो वहां भी कुछ ऐसे लोग बैठे हुए थे। लेकिन इसके पहले हजरत लुकमान ने बेटे को कहा बेटा मैं गधे पे बैठता हूं और तुम ये गठड़ी अपने सिर पर रख लो। अच्छा, जब गांव के नजदीक पहुंचे तो लोगों ने बातें सुनी है, देखो तो सही वो बूढ़ा खुद गधे पे बैठा है और बेटे को पांव से चला रहा है और सिर पे भार उठा रहा है। यार कैसे लोग हैं ये, भाई तुम गठड़ी पीछे रख दो, गोद में रख लो। बेटे को कहा सुना बेटा। हाँ। अच्छा, तीसरे गांव नजदीक पहुंचे तो फरमाया अभी मैं पांव से चलता हूं तुम गधे पे बैठो। कहते अब्बा ये कैसे हो सकता है। फरमाया देख बेटा ये सीखने की बात है। अच्छा, हजरत लुकमान पांव से चले, वो बुढ़ा
गधे के ऊपर फरसंद बैठे, तीसरे गांव के बाद लोग कह रहे, देखा तुमने कैसा जमाना आया, हो बूढ़ा बाप पांव से चल रहा है और जवान बेटा गधे के ऊपर मजे से जा रहा है। अभी जो कुछ भी करोगे उसके अंदर जरूर कुछ ना कुछ मीन मैख निकालेंगे, इसी का नाम है बदगोई। इस चीज को रसूल अकरम ने, अल्लाह ने कुरान में, जिनानों में, हमारे पीरों ने, हमारे इमामों ने अपने फरमानों में इतना वखोड़ा है, यानी इस चीज को जिसको हम बदगोई कहते हैं, बैक बाइटिंग कहते हैं, निंदा कहते हैं, इसको बहुत खराब कहा है सब जगह। इससे बहुत बचो, इससे बचने के लिए ही अल्लाह का यह सत्तारी है कि खुदा हमारे ऊपर पर्दा डालता है, हमारी भूलों को छुपाता है। इसी तरह से अपनी नेकियों को भी छुपाना चाहिए, सिवा के मजबूरी से हमको नेकी करनी पड़ती, सबके साथ मिलके हमको दुआ पढ़ने का हुक्म है, दुआ पढ़ो, लेकिन बैतुल ख्याल की इबादत हमारे साथ पर्सनल ताल्लुक है। हम दूसरों को दिखा के कि मैं क्या नाम लेता हूँ, हम किसी को बोलते नहीं, इसलिए इस चीज को बहुत सीक्रेट रखा गया। मौला फरमाया तुमको जो इस्म देता हूँ वो खुदा ताला के नामों में नाम है, कुरान के अंदर वो नाम है, मगर खुदावंद आलमीन के इस नूर ने जो हमें चीज बख्शी है दिनदारो वो बहुत सीक्रेट है, यानी अपने मन में याद रखो, होठों तक भी नहीं आनी चाहिए। इस तरह अपने मन को दुनिया की बदियों से बचाना चाहिए, खराब लोगों से दूर रहो। जिस तरह से इतर के परफ्यूम लगाई होवे तो नजदीक से गुजर जावे हम उसकी खुशबू से खुश होते हैं, याद रखो दीनदारों जो बद लोग हैं, जो बदमाश हैं, खराब हैं, वो मुंह से कुछ नहीं बोलेंगे लेकिन आपके पास से निकल भी जाएंगे तो उसकी बदी आपके ऊपर उस खुशबू की तरह जैसे गंद आती होवे, खराब बास आती होवे, गार्बेज की एक टिन खुली है उसमें से कैसी बास आती है, हम पसार होते हैं तो हमको उसकी बास आती है। इस तरह बद लोग जो होते हैं उनसे दूर रहो, दूर रहो, क्योंकि उनकी बास से मन खराब हो जाता है। जिस तरह खुशबू से दिल खुश होता है इसी तरह से बदबू से दिल खराब हो जाता है। ये नेकी और बदी, ये गुनाह और सवाब, ये चीज समझने जैसी है। इसी को इल्म कहते हैं कि राइट क्या है, रॉन्ग क्या है, इसी को इल्म कहते हैं कि गुनाह क्या है, सवाब क्या है। यही इबादत सिखाने की चीज है कि कौन सी चीज हक है, कौन सी चीज हक नहीं। इसको कहते हैं इंसान की जागृति, मन की जागृति, अवेकन्ड माइंड, बहुत जरूरी है माइंड की अवेकनिंग जो है, यानी जिसका मन जागृत हुआ होवे। मन जागृत का यही मतलब है जो मैं आपको समझा रहा हूं कि हमको पता लगे अच्छा क्या है, बुरा क्या है, गुनाह क्या है, सवाब क्या है, नेकी क्या है, बदी क्या है, अच्छा कौन है, बद कौन है। ये बहुत जरूरी है। हमारे गिदानों में बेहिसाब जगहों के ऊपर हमारे पीरों ने जागने की बात की है। अलबत्ता रात की नींद सुबह उठ के इबादत करो, उसके लिए भी फरमाया कि तुम जागो जागो भाईड़ा, इमसा रैन विहानी, इमसा सा यानी कैसे रात गुजार रहे हो, उठो इबादत करो। लेकिन पीरों के बहुत से कलामों के अंदर जो जागने की बात है वो हकीकत में ये है कि हम अपने मन को जागरूक रखें, अलर्ट रखें। आबिद इबादत वाला मोमन, रसूल अकरम का एक फरमान है, हदीस सुनाता हूँ कि मोमन बड़ा फिरासत वाला होता है। फिरासत कहते हैं शार्प माइंडेडनेस, आधी बात करोगे मोमन सारी समझ जाएगा। और ऐसा मोमन के सामने आओ आपकी शक्ल देख के समझ जाएगा कि ये अच्छे इरादे से आया है कि बुरे इरादे से आया है। ये मन की जागृति है। तो मैंने गिनन का पाठ क्या बोला, उस गिनन के पाठ की
तर्जुमा करने से पहले मैंने ये आपको प्रीफेस प्रिलूड सुनाया, कोई जन सुतो कोई जन जागे। अब ये सोना पलंग के ऊपर की बात नहीं है, ये सोना मन के सोना है। गफलत में पड़े हैं, गफलत का मतलब ये है खाते पीते घूमते फिरते हैं, ऐश आराम करते हैं, मौत याद ही नहीं, मौत के बाद खुदा के पास हिसाब देना है पता ही नहीं, याद ही नहीं। इसको कहते हैं गफलत, इसको कहते हैं गाफिल, कि जिसको अपने अंजाम का पता ना हो। गाफिल उसको कहते हैं जिसको मालूम ही नहीं कि मुझे कहाँ जाना है, कोई मंजिल कोई डेस्टिनेशन कोई एम तो होना चाहिए इंसान की जिंदगी के अंदर, तो ये गफलत है। मौला मुर्तजा अली के कलाम में है कि गफलत का डट्टा कानों से काढ़ो तो सुनो कैसे पड़ी है पुकार। अपने कानों में जो गफलत का जो डट्टा रखा हुआ है, यहाँ इसका मतलब यह है क्वार्टर रखने में आवाज बंद होती है। मौला मुर्तजा अली कहते हैं अपने कानों में से गफलत का ये जो बटन निकाल डालो तो देखो और कितनी पुकार पड़ी है। पुकार का यहाँ मतलब यह है कि दुनिया में लोग कितने दुखी हैं और दुनिया में कितना दुख है। मन जाग जावे, इसी का नाम नूर है, मन की जागृति का नाम नूर है। इबादत के अंदर ऐसा नहीं समझना कि लाइट जलेगी तो यही नूर है। हाँ, लाइट भी जलती है, रोशनी मिलती है, मगर लाइट अगर न भी मिले ये खुदा ताला जानता है बेहतर कि मुझको कौन सी चीज मुराफक आएगी। जिस तरह माँ जानती है कि बेबी को मैं कब और क्या दूं, मगर दिनदारों रोशनी के अलावा लाइट के अलावा बहुत सी चीजें हैं जिसको हम नूर में मानते हैं। अक्ल नूर है, इल्म नूर है, हकीकती समझ है वो नूर है। ये खुदा ताला के नूर के बहुत से परतों हैं। तो हमारे दिल के अंदर जब खुदा ताला की मेहरबानी होती है तो हमको राइट और रॉन्ग का पता लगता है, हमको अच्छे बुरे का पता लगता है, मन जागता है। कोई भी काम आता है हमारे सामने दुनिया का या हमारी हेल्थ का या खाने पीने का या बिजनेस का या फैमिली का, तो हर काम के अंदर जो मोमन है उसका दिल अवेकेंड माइंड होने की वजह से उसको जानता है कि ये करने से इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा, ऐसा किया जाए तो इसका अंजाम, अंजाम मींस एंड रिजल्ट, अच्छा होगा। ये जिस चीज है कि कोई जागता है कोई सोता है, तो पीर फरमाते हैं कि कोई कोई करे कमाई, यहां कमाई का मतलब इबादत, यहां कमाई का मतलब नेकी। सब लोग सोए हैं, सिर्फ वो खालिक अकबर है जो जागता है। ये जागना बहुत जरूरी है। मैंने बहुत दफा अपनी आवाज में अर्ज की हुई है कि इबादत सिर्फ एक घंटे की नहीं, इबादत तो 24 घंटे की है। एक घंटे तो हम खुदा के ख्याल और जिक्र में रहते हैं जो हमसे पूरी होनी चाहिए, और ये बैतुल ख्याल की जो सुबह की हम जिसको इबादत कहते हैं हकीकत में ये रियाजत है। रियाजत कहते हैं कोई काम करना मेहनत से, मेहनत से किए हुए काम को अरबी जबान में रियाजत कहते हैं। तो ये जो सुबह की हमारी इबादत है ये रियाजत है। मोमन खाना खाता है वो भी इबादत है, मोमन सोता है वो भी इबादत है, मोमन का हर काम इबादत में आता है, इसलिए कि उसका माइंड जागा हुआ है, वो गलत काम नहीं करेगा। इंसान के अंदर कमजोरियां हैं क्योंकि इंसान परफेक्ट नहीं है। इंसानी वीकनेस की वजह से हमारे से बहुत सी गलतियां होती हैं। तो वो माइंड की जागृति के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं,
हमारी बहुत सी कमजोरियां हैं, और इन कमजोरियों के अंदर हमारी फिजिकल कमजोरियां भी हैं, मेंटल कमजोरियां भी हैं, स्पिरिचुअल कमजोरियां भी हैं। फिजिकल कमजोरियां तो आपको मालूम है, हम कुछ मेहनत करते हैं तो थक जाते हैं, ये हमारी कमजोरी है। ऐसा कोई इंसान नहीं कि जो हर वक्त 24 घंटे सारी जिंदगी 150 बरस मेहनत करता रहे, एक भी नहीं। ये तो सिर्फ उस खुदावंद आलमीन की सिफत है कि वो ना कभी थकता है ना उसको नींद आती है। वो तो अल कवी है, ताकत वाला है, लेकिन हम कमजोर हैं, हम काम करते हैं थक जाते हैं, फिर हमको भूख लगती है, हम खाते हैं, कभी ज्यादा खा लिया। अब ये मेंटल कमजोरी की बात करता हूं कि खाना जो है बहुत स्वादिष्ट है, हम ज्यादा खा गए, टेम्प्टेड हो गए, माइंड की वीकनेस के कारण से हमने अपने आप को कंट्रोल नहीं किया, इसलिए क्या हुआ, हम ज्यादा खा गए, और ज्यादा खा गए तो क्या हुआ, पेट दुखने लगा, अपसेट हो गए, उल्टियां हो गई, बीमार पड़ गए। ये हमारी मेंटल कमजोरियां हैं। अब मैं बात करता हूं कि हमारी रूहानी कमजोरियां क्या है। हमारी रूहानी कमजोरियां ये हैं कि हम अपना ख्याल बिल्कुल अपनी इबादत में टिका नहीं सकते। हमारी रूहानी कमजोरियां ये हैं कि शाम का वक्त है दुआ का और हम कुछ फिल्म में या कोई दुनिया के काम में पड़ गए हैं, ये हमारी रूहानी वीकनेस है। हमको पैसे आ गए लेकिन साथ साथ थोड़ी जरूरत भी बढ़ गई तो हमने सोचा कि चलो अभी 10 मंथ नहीं देंगे, नेक्स्ट मंथ दे देंगे, ये हमारी रूहानी वीकनेस है। हम तो कमजोरियों से ही भरे हुए हैं, शारीरिक कमजोरियां हैं, मानसिक कमजोरियां हैं और आत्मिक कमजोरियां हैं। मगर जो आदमी जाग जाता है उसकी कमजोरियां बहुत घट जाती हैं, मिटती नहीं। इंसान है जब तक जीता है वो कमजोर ही रहने वाला है। अगर खुदा ताला ने दुनिया के अंदर नबी न भेजे होते तो हमारा हाल बहुत बुरा होता। नबी इंसान बन के आए और उनके अंदर भी इंसानी वीकनेसेस जाहिर हुई, हालांकि उनमें कमजोरियां नहीं है, लेकिन हमें दिखाने के लिए, हमें समझाने के लिए, हमारे लिए एक एग्जाम्पल सेट करने के लिए नबियों ने भी अपनी कमजोरियों को जाहिर किया। नबियों ने शादियां की, हालांकि उनको शादी करने की क्या जरूरत, लेकिन चूंकि इंसान है हमको सिखाने के लिए आए हैं, उन्होंने शादियां की, सगे कुटुंबी हुए, उनके दुख भी उठाए, मैंने टोने भी सहन किए, और खुदा ताला के इन नबियों ने तमाम दुखों में से किस तरह से हमें ट्रीटमेंट देनी चाहिए और ट्रीट करना चाहिए, कैसा हमारा बिहेवियर और सलूक होना चाहिए, इन नबियों ने हमको सिखाया। सबर सिखाया, सहनशीलता सिखाई, नम्रता सिखाई, हलीमी सिखाई, और ये सारी चीजें जो इंसान की कमजोरियों को और भी पोषण देने वाली है, यानी इंसान का लोभ और लालच, वो भी सामने रख के कहा के देखो लोभिए न बनो। मामूली मामूली चीजों के अंदर बड़ी बड़ी सीखने की चीजें होती हैं। बिहेवियर की बात की, एक जगह किसी सुहाबी ने रसूलुल्लाह को खाने पर बुलाया तो ये बड़े बुजुर्गों की एक बड़ाई होती है कि उसके साथ दो चार और आदमी भी आए। आप किसी बुजुर्ग को बुलाना चाहो तो उसको अकेला मत बुलाओ, एक दो जरूर उसके साथी को बुलाओ। तो उसने 10-20 और भी आदमी बुलाए। एक बहुत बड़ा थाला रखा गया, उसके अंदर उन्होंने पिलाव बनाया था तो पिलाव रखा, सब लोगों ने हाथ धोए बैठे। अब वो जो होस्ट था उसने नबी को अरज किया, नबी बिस्मिल्लाह कीजिए। हुजूर ने हाथ डाला, लुकमा लिया,
और जो होस्ट था उसने ढूंढ ढूंढ के अच्छी अच्छी बोटियां नबी के सामने रखी। ये एक एक अदब की बात है, और अगर ये न करे तो बेअदबी भी होती है कि इतने बड़ा बुजुर्ग उसके घर में मेहमान आया तो उसने इज्जत के लिए अच्छी अच्छी बोटियां निकाल के रसूलुल्लाह के सामने रखी। अब सामने कोई एक जाहिल बैठा था, खाते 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 खुद की बोटियां खत्म हो गई, आजू बाजू में से हाथ डाला, लंबा हाथ करके रसूलुल्लाह के सामने से दो तीन बोटियां खींच ली। नबी हंस पड़े, फरमाया ए लोगों, तुम्हारे सामने जो पड़ा है उसको खाओ, दूसरों की तरफ मत देखो। अब इसके अंदर तो रसूलुल्लाह को लालच नहीं थी, हुजूर ने तो दो चार लुकमे लिए, लेकिन सिखाने के लिए ये कह दिया, ये मैनर्स है, ये बिहेवियर है, ये इंसान का वो हिस्सा और भाग है जिंदगी का कि जो हम सोसाइटी के अंदर बैठ के करते हैं, इसको कहते हैं सोशल हैबिट्स, मैनर्स, एटिकेट। ये चीजें भी मन की जागृति में से आती हैं। मन जब जाग उठता है तो फिर दुनिया की कोई चीज उसको सुला नहीं सकती। खुशनसीब है वो लोग कि जिनका मन जागा हुआ है, खुशनसीब। है जी नूर मेला नूर पियो, आई करो मन आनंद जी, ओ पवेड़ा राखो शाह पीर सो सबंद जी, तमे जागो जागो भाईड़ा रहन विहानिया जी, जागो। अब यहाँ दो मतलब है, रात की नींद में से उठ के जागो और नूर के वक्त नूर पियो, इबादत करो, नियाज पियो, मौला का नाम खाओ भी और पियो भी। नाम खाया जाता है, हाँ दीनदारो, नाम खाया जाता है। तीन दिन हो गए रसूल अकरम के घर में कुछ नहीं पका, और तीन दिन से हुजूर ने कुछ नहीं खाया पिया भी नहीं, तो कोई एक आदमी रास्ते में मिला, कहते या नबी आप मेरे घर पे आओगे, आप मेरे घर पे कुछ खाओगे। हुजूर ने फरमाया चलो मैं तीन दिन से भूखा हूं, चलो। या नबी तीन दिन से तो आपको भूख नहीं लगी? फरमाया क्योंकि मैं रूहानी खाना खाता था। या नबी वो रूहानी खाना क्या था? फरमाया अल्लाह का जिक्र करता था। यानी अल्लाह का जिक्र है वो रूहानी खाना है। नबूवत जाहिर करने से पहले एक महीना 30 दिन बराबर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम गार के अंदर गारे हिरा में बैठे हैं, एक महीना हुआ है, ना नींद की है, ना खाना खाया है, ना पानी पिया है, एक महीना। नॉर्मली मुश्किल है, हम पानी के बगैर चंद घंटे या चंद दिन निकाल सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं। भूख के बगैर शायद हम बहुत दिन निकाल भी सकें, लेकिन दीनदारों नींद के बगैर इंसान टूट जाता है। एक महीना ना नींद की है, ना सोए है, ना पानी पिया है, तो इनको ये ताकत कहां से आती थी? ये एनर्जी जो थी वो रूहानी एनर्जी थी, खुदा के नाम के अंदर एनर्जी है। आप खुदा का नाम लो, आपकी बहुत सी मुश्किलें दूर हो जाएंगी, लेकिन आपका माइंड जागृत होना चाहिए। प्लग लगाने के लिए जगह होनी चाहिए कि जहां से आप एनर्जी लेके आओ।
सॉकेट होनी चाहिए। अगर एनर्जी की सॉकेट नहीं है तो आप कोई भी कोई पंखा है या कोई भी इलेक्ट्रिकल चीज है उसकी चलाने के लिए कोई जगह नहीं, सॉकेट चाहिए। कनेक्शन हो सके, मेन सोर्स जो है वो खुदा ताला की जात है और खुदा ताला का जो नाम है वो सॉकेट है, मगर वो सॉकेट हमारे माइंड में होनी चाहिए। आप थक गए हो, काम किया है सारा दिन, आदमी थक गया है, बैठ जाओ, सीधे बैठ जाओ, जमीन पर बैठो, आंख बंद करो, दो तीन गहरे सांस लो और अपने जिक्र को याद करो। आपके अंदर तीन चार मिनट में एनर्जी आ जाएगी, थकावट निकल जाएगी। खुदा के नाम को यूज करो, हजारों तरीके हैं इसके यूज करने के। खुदा न खास्ता कोई बुरी खबर सुनी है, आदमी अपसेट हो गया है, और जो आम दुनिया के जो लोग हैं जब बुरी खबर सुनते हैं और अपसेट होते हैं तो उनका जो नर्वस सिस्टम है ना वो टेंस हो जाता है। नर्वस सिस्टम जो है वो सारा वायर्स की तरह है, वायरें गर्म हो जाती हैं, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, खौफ पैदा होता है, कई आदमी बेहोश हो जाते हैं। लेकिन उस वक्त कभी आप उस सुप्रीम एनर्जी के साथ कनेक्शन जोड़ डालो, मौला को याद करो, दुख के वक्त याद करो, गुस्से के वक्त याद करो, खुशी में भी याद करो, गमी में भी याद करो, खाने से पहले भी याद करो, खाने के बाद भी याद करो, अरे खाना खाते खाते भी याद करो कि है मौला ये लुकमा तेरी मर्जी है तो ही मैं खा सकता हूं, अगर तू चाहे तो ये लुकमा मुंह में रह जाए। किसी एक वाइज में बहुत बरस पहले मैंने जिक्र किया था, दारुसलाम के अंदर एक बोहरा डॉक्टर मेरा बहुत दोस्त था, हम कभी कभी बैठ के रूहानी बातें किया करते थे, और वो हार्ट स्पेशलिस्ट था, डॉक्टर चकेरा नाम था उसका। उसको हार्ट अटैक हुआ, हार्ट अटैक हुआ, मांड मांड बचा, अच्छा हुआ, कुछ दिन रहा, खाना खाता था, एक दिन ठीक हो गया, काफी दिन हो गए, प्रैक्टिस भी चालू की। यार दोस्त बैठे थे, पहला बिस्मिल्लाह करो, पहला लुकमा उठाया और मुंह में डाला, गर्दन लुटक गई, हार्ट फेल हो गया, लुकमा मुंह में रह गया। मैं खुद उस वक्त हाजिर था, लुकमा मुंह में रह गया, मुझे ज्ञान का पाठ आया कि मुंह में रहो गिरा, हथी हथी पर्वत पोलंदे बंदे ए समुद्र घूटा भरे। ऐसे महान ताकत वाले लोग के जो हाथ से पर्वत यानी माउंटेन उठा लेते थे, यहाँ माउंटेन का मतलब ये रॉकी माउंटेन्स के हिमालय एवरेस्ट माउंटेन नहीं, माउंटेन के बहुत बड़ी बड़ी पहाड़ जैसी मुसीबत को चुटकियों के अंदर सॉल्व कर देते थे, और समुन्दर का घूंट भर लेते थे, यानी के इल्म के दरिया थे वो। अलबत्ता हिंदू माइथोलॉजी के अंदर ऐसी डेइटीज हैं कि जो कहते हैं कि उसने पहाड़ उठा लिया और एक ऋषि था कि सारा समुन्दर पी गया, मगर ये एलेगरी है। तो पीर कहते हैं कि जो इल्म मेरे गिनानों में से तुम्हें मिलेगा उसके ऊपर चलो, गिनान जोई जोई ने तमें चालो। तो मन की जागृति, मौलाना हज़रत इमाम फरमाते हैं कि ये बैतुल ख्याल की जो इबादत है ये सब के लिए नहीं है। अगर तुम ये ख्याल करते हो कि मुझे आकबत सुधारनी है, मरने के बाद अपना उधर जाऊं तो मेरा बंगला तैयार होवे, अफ्रीका वालों ने पैसे भेज भेज के बाहर रख दिए थे और फिर जब इधर आए तो उनकी रकम पड़ी थी, मकान लेके आराम से बैठे, कभी ये ख्याल है कि आकबत में बंगला बनाना है
तो आओ फिर इबादत करो, लेकिन अगर उधर जरूरत नहीं है आपको और इधर ही खाना पीना और बंगले में रहना है तो साहब फरमाया ये काम तुम्हारा नहीं है, ये तो उनके लिए है जिनको अपनी रूहानी तरक्की चाहिए, जिनको स्पिरिचुअल एनलाइटनमेंट और डेवलपमेंट चाहिए, इसके लिए है। कोई सुता कोई जागे और कोई कोई करे कमाई, ये सुबह की कमाई वो है। और इसको जैसे मैंने आरज की कि एक घंटे सुबह की इबादत है लेकिन 23 घंटे उसकी हिफाजत है, नेक आमाल, अच्छे ख्याल, अच्छे कमल, और इंसान किसी बदी बुराई में न पड़े। इंसानी वीकनेस से इंसान कभी बुराई में आ गया तो वो मुआफ़त की तौफीक दे रहे, बदियों बुराइयों से बचाए, गुनाहों से बचाए, नाफरमानी से बचाए, कल चुकी हवाओं से बचाए, शैतान से बचाए। मौला हमेशा मीठी नजर रखे, मौलाना हजर इमाम गुनाहों की सजाएं और माफ करे और गुनाह से बचने की ताकत देवे। मौलाना हजर इमाम इबादत बंदगी का शौक देवे, फरमान बरदार मोमन बनावे, वफादार बनावे, हकीकती समझ देवे, दिल को रोशन कर देवे, सहर बातों में नूर अता करे, दिल दुनिया की नियामतें बख्शिश देवे। मौलाना हजर इमाम आपको नेको मेरे पूरी करे, सहर में बातों में दीदार नसीब करे। एक गिनन का पाठ बोलता है जी तुम रे मन वसे त्रिभुवर स्वामी स्वामी मरा गिनान अखर सुध पाई आशा माणिक मोती ने लाल जवाहर चुन चुन कनक लगा। Hey,